समझाई है। अब तीसरी को समझे बच्चों। एक कार्डियक साइकिल के दौरान अगर हम देखें बच्चों, टोटल 4 आवाजें सुनाई देती है बेटा, 4 आवाजें आती हैं। आवाजें मतलब साउंड यानी ध्वनि। एक होता है साउंड 1, एक होता है साउंड 2, एक होता है साउंड 3, एक होता है साउंड 4। बेटा समझिए, एक कार्डियक साइकिल के दौरान जो है 4 आवाजें आती हैं, पर बेटा उन 4 में से 2 आवाजें ऐसी होती हैं जो प्रोमिनेंट होती हैं, जो बिल्कुल क्लियर होती हैं, जिनको स्टेथोस्कोप की मदद से आसानी से सुना जा सकता है। और वो आवाजें कौन सी बच्चों? लब और डब होती है। वो माधुरी दीक्षित बच्चों को पागल बना के चली गई, धक धक करने नहीं बच्चों, दिल धक धक नहीं, दिल लबडब करता है। दिल धक धक नहीं करता बच्चों, दिल लबडब करता है। वापस से कहता हूं, चेहरे पर मुस्कुराहट के साथ पढ़ने की कोशिश कीजिए। आप एमजे स्टार सर की बेहतरीन क्लास के अंदर है। मैंने आपसे क्या कहा बच्चों? कार्डियक साइकिल के अंदर जो है 4 आवाजें सुनाई पड़ती है बच्चों, पर उन 4 में से 2 आवाजें ऐसी होती हैं जो प्रोमिनेंट होती हैं, जिनको स्टेथोस्कोप की मदद से आसानी से सुना जा सकता है। वो कौन सी होती है बेटा? लब और डब होती है। अब स्टैंडर्ड क्या कहता है? स्टैंडर्ड कहता है